देख भाई, खून अपना गरम है क्योंकि इस्लाम अपना धर्म है। सीधे हैं सीधे ही रहने दो, वरना दादागिरी पे आ गए ना तो फिर वही पुराना अंदाज होगा। सर पे ताज होगा और अपना ही राज होगा। डायलॉग बोलने का इतना ही शौक है तो छोटे मोटे कलाकारों के सामने बोला कर, अपने बाप के सामने नहीं।